लक्ष्मी एक सिंपल सी गाय थी। वो हर रोज अपने मालिक के पीछे पीछे चलती, पर उसका मालिक उसके लिए वो सिर्फ दूध देने वाली एक जानवर थी। लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। जंगल के रास्ते में सांप ने मालिक को काट लिया। वो जमीन पर गिर गया और आसपास कोई नहीं था। तब लक्ष्मी उसी मालिक को बचाने के लिए भाग कर आई और उसका जहर चूस लिया। अपने प्राण दांव पे लगा दिए। मालिक की आंखें खुली तो सामने थी वही गाय जिसे उसने कभी प्यार से देखा भी नहीं था। उस दिन मालिक रो पड़ा और पहली बार उसने लक्ष्मी को गले लगाया। आज वो सिर्फ एक गाय नहीं, उसकी बेटी है।